सुंदर है। आज तो कमाल ही कर दिया। ऐसे करूं? परंतु एक बात है। क्या? आज हार में कुछ मुझे शक मालूम पड़ रहा है। शक? जी। कैसा शक? सुनेगी? सुनाइए। सुनाइए। अरे हे बालक सुन लीजिए, इधर लगा कर ध्यान। आज महल के बीच में मुझे सारा सुनाई दिए। सुनाइए रानी। पर मेरी माल और ऐसा देखा रे, और हार मैंने पाए लनरिया। मगर आज इसमें 8 के बजे सोने पड़ी। रानी जी मुझे खुशी खुशी में लड़ी बढ़ गई मुझ पे। हाँ। खुशी खुशी में ये ना पता कितनी लड़ी डाल रहे। हाँ। मगर इस बात का शक नहीं। 8 में 16 हो गई। इस बात का शक ना है। इस बात का है। सुन मेरी बात। सुनाइए। क्या कह रहे रानी जी? इसमें हीरे मोती जवाहरात पड़े हुए हैं। हाँ। एक राजा के पास मिलते हैं, तेरे पास कहाँ से आई है? रानी जी मेरा मालिक गया था बाजार। बाजार? हाँ। फिर 4 आना के 4 को लेके आया था। 4 आना के 4 किलो? हाँ कुछ इस हार में डाल दिए और बच्चे कुछ मेरे बच्चे खेल रहे हैं घर पे। मालक, तू जानती है कि एक मोती की कीमत कितनी होती है? कितनी होती है? एक मोती की कीमत कम से कम 9 करोड़ की होती है। और ये एक राजा महाराजों की चीज है, तेरे पास बताती है कि मेरा माली बाजार से लाया। हाँ रानी जी। मालक बोलिए। मैं अब भी सच बता रही, मुझे बता, और तूने नहीं बताया तो तूने एक काम किया होगा। क्या? सुनाइए। ओ
आई रानी जी, और ना मैंने किसी का धन माल चुराया है। ओह, तो इसका मतलब मैं ही बेवकूफ हूँ जो मैं तुझसे पूछ रही हूँ कि ये हार तेरा माली बाजार से लेकर आया। हाँ रानी जी। ऐसे न मानेगी। किसी ने कहा है सीधी उंगली से घी काढ़ना सही है और नहीं टेढ़ी करनी भी मैं जानती हूँ। और तेने मेरा प्यार देखा है, गुस्सा देख लेगी ना तो तू अभी बता दे। छोड़ मेरी बात। ये धर्मपाल सिंह बढ़िया वाले, ये हमारी पार्टी के लिए स्पेशल देते, धन्यवाद। हेलो, ये ऋषिपाल जी, ये 20 बजे, धन्यवाद। रानी मेरी हेलो, बीवी हियातनगर निवासी ये संतोष, ये भी 51 रुपए का पुरस्कार इनके रोल पर खुश होकर अपनी शुभ कमाई से दूध पीने के बार बार धन्यवाद। भगवान ने खुश करके लिखे नहीं जाएंगे। और एक बात है,
कमलेश, क्रांति और ये राजू, ये चारों बहन बहन ये 40 रुपए नौते में देते हैं, धन्यवाद। ये 50 रुपए नौते में देते हैं, धन्यवाद। और मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए, बोल तेरे साथ में क्या सलूक किया जाए। तेरे सामने क्या करा जाए, मगर एक बात है, आ रही है हंसी तेरी कहानी पर, आ रहा है तरस तेरी जवानी पर। बताएगी मरेगी हाथों से। नाम बता तो मारोगी तो ना। जल्दी बता दे मालूम मुझे आज सुनिए रानी जी। अरे भागो हमें आए गही रानी बहनती अव्वल मेरी रानी, वो मेरी रानी कैसे उसने बनाया निगार जी। अब आ गई ये अंश और ये प्रेमपाल डॉक्टर साहब और ये बादाम सिंह और ये गजराम सिंह, ये 50 रुपए का पुरस्कार अपनी सुकमाई से नाम देने बार बार धन्यवाद। भगवान ने खुद के ये नौते बनी तो है और जो कहने के भैया देखते रहो और शोभा मत बढ़िया करके चलते रहो मामला, और तुम भी कुर्सी पे बैठ जाओ, मैं घर का इंतजार करूंगी। तुमको बताती रानी आज महलों में मेरी रानी। 50 रुपए बबलू और ये शोकेश और ये सौरभ और ये बॉबी, ये चारों भैया ये लौंडे की खुशी में ये हमारे लिए स्पेशल तौर से दूध पीने के बार बार धन्यवाद। भगवान ने खुद सके रुपया रुपया तो है कमल जैसा फूल, प्यारे जोड़ी बनी रहेगी घर में तनकी, प्यार पे खिलैया तो नंदलाल, प्यारे कंचन कोट रे खिलावन जाए
का पुरस्कार